हेलो दोस्तों, मैं हूं हासिम राजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल साथ। तो देख पा रहे होंगे फैसल प्लस है दोस्तों। और इसमें दिक्कत है, इस तरह से देख पा रहे होंगे यहाँ पर वायरसिल बार बार डलवा रहा है कस्टमर और हमारा बार बार लीक कर जा रहा है। तो ये गाड़ी हमारे पास लेके आया है, इसको चेक करेंगे किस तरह का इशू है इसमें और क्यों प्रॉब्लम कर रहा है। तो गाड़ी चलने में थोड़ा सा साउंड भी करता है, तो लगता है इसका वायरिंग में इशू है। तो इसका हम ढक्कन को ओपन करेंगे। इस तरह से गियर लीवर को यहाँ से हम 10 नंबर बोल्ट खोल चुके हैं, वो निकाल लेंगे बाहर के। निकल गया और ढक्कन को हम खोलेंगे और लाइव बताएंगे आपको किस तरह का इशू है इसमें। ढक्कन ओपन हो चुका है। यहाँ पर दिख पा रहा होगा पूरा तरह से हमारा मोबिल लीक कर रहा है। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है वो हम आपको बताएंगे। पहले इस पॉकेट को हम ओपन करेंगे यहाँ पर। तो इसको खोल लेते हैं इस तरह से रेंज की मदद से। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा ये ओपन हो चुका है। और यहाँ पर जो दोस्तों ये वायरसिल जो है बार बार कट जा रहा है। तो इसमें दिक्कत क्या है वो देखेंगे। तो यहाँ पर दिखा दे आपको, ये दिख पा रहा होगा आपको। यहाँ पर ये जो हमारा सापट है दोस्तों, ये पूरा तरह से हिल रहा है। ये काउंटर शाफ्ट जो है पूरा तरह से ऊपर नीचे हो रहा है, देख पा रहे होंगे। तो इसका वायरिंग में इशू हो चुका है, वायरिंग इसका टूट चुका है। तो इसका वायरिंग चेंज करने के लिए पूरा हमारा को इंजन जो है ओपन करना पड़ेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरह से पूरा तरह से ये ढाक है। इसके वजह से साउंड भी करता है ये, और प्रॉपर देख पा रहे होंगे पूरा तरह से ये ढाक है। तो इसको पूरा इंजन को हम ओपन करेंगे। पहले इंजन को हम बाहर लेते हैं, आगे का आपको बता दें। तो इस इंजन को हम देख पा रहे होंगे नीचे ले चुके हैं दोस्तों, और पूरा तरह इसको ओपन कर रहे हैं। दोस्तों ये इधर से ब्लॉक हमारा कंप्लीट खींचा हूँ, इस तरह से देख पा रहे होंगे यहाँ पर हेड ब्लॉक अटैच। तो दोस्तों हमारा इधर का कोई इशू नहीं है, मोबिल वोबिल उठाता नहीं है। प्रॉब्लम इसका मेन यहाँ से है। तो दोस्तों इसका जो भी है क्लच प्लेट हम डालने वाले हैं, इसीलिए हम पूरा इंजन को ओपन कर दिए। पर हम ये चेम्बर को निकाल के भी हम बदल सकते थे। तो दोस्तों यहाँ पर दिखा दे इस तरह से है, और ये इतना ज़्यादा ढक है, देख पा रहे हो यहाँ पर पूरा तरह से ढक है। तो इस तरह से इसको हम पहले वायरसिल को निकाल के आपको दिखाते हैं। यहाँ पर वायरिंग कितना इस तरह से डैमेज है। यहाँ पर देख पा रहे हैं ये वायरसिल हमारा निकल चुका है। और इस जगह पे आपको दिख पा रहा होगा, इस जगह पे देख पा रहा होगा पूरा तरह से वायरिंग हमारा डैमेज हो चुका है। तो दोस्तों इसको हम ओपन किए हैं फटाफट। और इधर देख पा रहे हैं क्लच साइड को भी हम ओपन कर चुके हैं। तो दोस्तों हमारा सारा खुल चुका है। और इस जो हमारा गियर शाफ्ट है इसको बाहर की ओर निकाल लेते हैं, और ये लॉक खोल के डालने के लिए चैम्बर को फाड़ते हैं दोस्तों। इस तरह से दोस्तों आराम के साथ निकालते हैं यहाँ पर। तो देख पा रहे हैं ढक्कन हमारा निकल चुका है। और यहाँ पर आपको बता दें सारा कुछ निकाल देंगे यहाँ से, और आपको लाइव बताएंगे यहाँ ये दिक्कत इसमें किस तरह का है। तो देख पा रहे हैं पूरा तरह से वायरिंग डैमेज है। इसको कंप्लीट हम बाहर ले लेंगे हमारे को पूरा गियर बॉक्स को, और ये सेलेक्टर के साथ कंप्लीट इस तरह से बाहर लेंगे। देख पा रहे हैं ये पूरा हमारा निकल चुका है। तो देख पा रहे हैं ये है हमारा काउंटर शाफ्ट, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों ये हमारा निकल चुका है। और यहाँ पर आपको दिखा दें ये हमारा पिनियन है, बेस है नॉर्मली जो रहता है इसमें। तो ये हमारा सारा निकल चुका है। और यहाँ पर आपको दिखा दें रिंग को भी हम निकाल देते हैं। तो पूरा तरह से ये हमारा सारा ओपन हो चुका है। देख पा रहे हैं यहाँ पर चेम्बर को आप दिख पा रहा होगा दोस्तों आपको। तो इस जगह पे बता दें ये वायरिंग है हमारा। तो देखने में आ रहा होगा आपको पूरा तरह से ये ख़त्म है दोस्तों।
देख पा रहे होंगे। तो मेन प्रॉब्लम यही था, इंजन इसकी वजह से ही खुला है और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम था दोस्तों, साउंड करता था। इसकी वजह से हमारा पिनियन भी ख़राब होने का चांसेस बढ़ जाता है। और इस तरह से हमारा चला रहा था भाई लोग, तो इसको वायर सील डलवाने आया था। उस टाइम इसको देखा तो मैं बोला इस तरह की दिक्कत है, इंजन ओपन करना पड़ेगा। तो उसने दिया है दोस्तों, इसको ओपन किए हैं। तो ये वायरिंग को हम चेंज करेंगे। और ये हमारा जो काउंटर शाफ्ट है, ये देख पा रहे हो, ये काउंटर शाफ्ट है दोस्तों, ये भी पूरा तरह से कट गया है। तो इसको भी हम नया डालेंगे दोस्तों, क्योंकि बार बार ये खुलता नहीं है। और ये कभी इंजन अभी हाल फिलहाल में कहीं बनवाया था, तो मैकेनिक लोग ये सब में ध्यान नहीं देते दोस्तों, बस सिर्फ रिंग पिस्टन का काम करते हैं, रिंग करवा के कंप्लीट फिट कर देते हैं। पर गाड़ी जब इंजन ओपन होता है दोस्तों, ये सब चेक करना पड़ता है। अगर उस टाइम ये काम होता तब इसका खुलने का नौबत नहीं आता। तो इसका हम ये जो सापट है, सापट देख पा रहे होंगे, सापट को भी हम चेंज करेंगे। तो इसको चेंज करेंगे दोस्तों, नया डालेंगे और ये वायरिंग को भी हम नया डालेंगे। इस तरह से हम नॉर्मली निकाल लेंगे। इस तरह से इसको रखेंगे चेपर, यहाँ पर वायरिंग को हम निकाल लेंगे इस तरह से। तो ये है हमारा वायरिंग, दिख पा रहा होगा। और ये पूरा तरह से दोस्तों ख़त्म हो चुका है। यहाँ पर दिखा दे आपको, दिख पा रहा होगा, पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। तो इसको हम नया डालेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं दोनों चैम्बर को हम फ्रेश कर चुके हैं दोस्तों, इसको साफ़ कर चुके हैं। और ये है हमारा नया वाला वायरिंग, देख पा रहा होगा। तो 6203 वायरिंग लगता है ये हमारा काउंटर शाफ्ट के अंदर। तो इसको इस जगह पे हम ठोकेंगे, यहाँ पर वायरिंग को इस जगह। इस जगह पे दोस्तों इसको आराम से ठोकेंगे हम, इस तरह का हथौड़ी है, देख पा रहे हैं। और इस तरह से इसको आराम से ठोकना, इस तरह से देख पा रहे हैं। और ये हमारा बैठ चुका है, ये साइड से देख लेना यहाँ पर। तो देख पा रहा होगा वायरिंग हमारा प्रॉपर तरह से बैठ चुका है। इसके बाद दोस्तों ये सारा पिनियन है, सब धोएंगे हम, साफ़ करेंगे इसे। और साफ़ करने के बाद फिटिंग करेंगे। तो ये काउंटर शाफ्ट जो है, जो ये काउंटर शाफ्ट है दोस्तों, ये वाला ये भी कटा हुआ है, इसको भी हम चेंज करेंगे। तो काउंटर शाफ्ट को भी चेंज करेंगे, नया काउंटर शाफ्ट लगाएंगे इसमें। तो ये है हमारा नया वाला काउंटर शाफ्ट, दिख पा रहा होगा आपको। तो यहाँ पर रेंज दिख पा रहा होगा, 380 रुपया इसका रेंज है। और ये ओरिजिनल है दोस्तों, हीरो का। तो ये शाफ्ट हम इसमें लगाने वाले हैं। तो दोस्तों ये गियर पिनियन किस तरह से फिट करना है, नहीं देखेंगे तो हमारे वीडियो में जाके देख सकते हैं किस तरह से काउंटर शाफ्ट को फिट करना है। तो दोस्तों वायरिंग को हम इसमें ठोक चुके हैं और बराबर तरह से, और सारा हम फिटिंग करते हैं, इंजन को पूरा फिट करते हैं दोस्तों, कंप्लीट करते हैं, आगे का आपको बता दें। यहाँ पर देख पा रहे होंगे पूरा तरह से इंजन को हम कंप्लीट कर चुके हैं। और दोस्तों ये जो है हमारा वायरिंग नया लग चुका है, नया ये शाफ्ट को भी नया लगाया। तो उसमें हम वायर सील को ठोकेंगे, ये हमारा वायर सील है। तो प्रॉपर तरह से इसमें थोड़ा सा बॉन्ड लगाएंगे हम, इस तरह से कोई इशू ना रहे लीकेज का। और इस तरह से लगा के इसको ठोक देंगे, यहाँ पर प्रॉपर तरह से इसको लगाएंगे। और इस तरह से इसको यहाँ ठोकेंगे, इस तरह से ठोकना है, घुमा घुमा के अंदर लेना है इसको, इस तरह से फंसने का चांस ना रहे। इस तरह से इसको दबा देना, इस तरह तो ऊपर तरह से नहीं बैठ पा रहा है, तो इस तरह से लेना है, अलग रेंच है, इस तरह से इसको यहाँ पर अटैच करके हल्का कर ये देख पा रहा है, ये हमारा बैठ चुका है बाइक। ये हमारा प्रॉपर तरह से बैठ चुका है दोस्तों, हमारा लग चुका है ये सारा। और फटाफट इंजन को फिट करते हैं, कलाई सेट और पूरा हेड बॉलों चढ़ाते हैं, आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे इंजन हमारा मुकम्मल तरह से कंप्लीट हो चुका है। और इसको हम चढ़ाएंगे गाड़ी के अंदर दोस्तों। इसमें इंजन को चढ़ाते हैं, चढ़ाने के बाद आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे मुकम्मल तरह से हम इंजन को चढ़ा चुके हैं गाड़ी के अंदर।
और दोस्तों ये हमारा सब कुछ हो चुका है और स्पॉकेट लगाना है मेन, इसके लिए खुला था इंजन। ये हमारा परफेक्ट रस हो चुका है, तो स्पॉकेट लगाएंगे, डाइगार्ड और इसका जो बॉक्स वगैरह सारा लगाते हैं, गाड़ी कंप्लीट करके आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे मुकम्मल तरह से हमारा काम हो चुका है। यहाँ पर सारा ढक्कन को भी हम लगा चुके हैं और गाड़ी स्टार्ट करके आपको बताएंगे। तो ये साइड आएंगे हम स्टार्ट करने के लिए और हमारा प्रॉपर तरह से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है वो बताएंगे। चाबी ऑन कर चुके हैं इस तरह से और गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे। गाड़ी देख पा रहे हैं स्टार्ट हालत में है और यहाँ पर आपको हम बताएंगे रियर में डाल के प्रॉपर तरह से। ये गाड़ी देख पा रहे हैं रियर में हमारा है और यहाँ दिखा जाता है हमारा वर्क कर रहा है। गाड़ी को यहाँ पर ऑफ कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो नहीं करते हैं।